कई बार आपने छोटे बच्चों को देखा होगा, रात में उनको सोते टाइम सांस लेने में दिक्कत होती है, नाक उनकी ड्राई हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है, सफोकेटिव फीलिंग उनको होती है, ब्रीदिंग में डिस्कम्फर्ट होता है, ब्रीद इन तो कर लेते हैं वो, बट ब्रीथ आउट में उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ऐसे पेशेंट को सेम्बुगस नाइग्रा होम्योपैथिक मेडिसिन आप दे सकते हैं। सेम्बुगस नाइग्रा 30 आपको 1 चम्मच पानी में 1 बूंद डालना है और बच्चे को सुबह, दोपहर, शाम को, रात को देना है। आप देखेंगे 2-3 दिन में ही बच्चे की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और बच्चा रात में प्रॉपरली ब्रीदिंग लेने लगेगा।